हेलो एवरीवन, नमस्ते, वेलकम टू डाइट कुंडली। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ हेल्दी वेट लॉस रेसिपी। इसे वेजिटेबल स्टिर फ्राई भी कहा जाता है। काफ़ी हेल्दी है, टेस्टी है ये रेसिपी और झटपट बन जाता है। इसमें आपको काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन्स और फाइबर मिलता है, लेकिन कैलोरीज काफ़ी कम है, जो कि आपके वजन को तेज़ी से कम करने में मदद करेगा। ठंडी के लिए बेस्ट है ये रेसिपी। इस रेसिपी को आप अपने वेट लॉस डाइट प्लान में डिनर के टाइम पे इजीली ऐड कर सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं कि इस रेसिपी को कैसे बनाना है। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें कुछ इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी। मैं यहाँ पे एक छोटा पीस पनीर का ले रही हूँ, 20 ग्राम है इसका वजन। एक मीडियम साइज का प्याज लिया है, 50 ग्राम इसका वजन। और एक छोटा सा कैरेट लिया है, 30 ग्राम्स। और ये है ब्रोकोली। ब्रोकोली मैं यहाँ पे 50 ग्राम का ले रही हूँ। अगर आपको थायराइड की परेशानी है तो ब्रोकोली को आप अवॉइड करिएगा। साथ में मैंने यहाँ पे कैप्सिकम लिया है, मीडियम साइज का, 60 ग्राम है इसका वजन। और ये है कॉर्न। ये स्वीट कॉर्न मैं ले रही हूँ, ये 50 ग्राम का लिया है। मिर्ची एक ले रही हूँ, मिर्ची आपको अपने स्वाद के अनुसार ऐड करना है। और फिर यहाँ पे मैंने फ्रेंच बीन्स लिया हुआ है, इसका वजन जो है ये 30 ग्राम है। इन सारी सब्जियों को हमें अच्छे से वॉश करके छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। ये रेसिपी मैं बनाने वाली हूँ मेरे फेवरेट मिट्टी के बर्तन में। जब बर्तन जो है ये थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, तब इसमें हमें आधा चम्मच का घी ऐड करना है। 3 ग्राम है इसका वजन। घी गर्म होने के बाद इसमें कटा हुआ प्याज ऐड कर लीजिए और करीब 1 से लेकर 2 मिनट तक इसे अच्छे से फ्राई करना है। जब प्याज का कलर जो है ये हल्का सा चेंज हो जाएगा, इसमें सारी कटी हुई सब्जियों को हमें ऐड करना है। ब्रोकोली को ऐड करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि ब्रोकोली को अच्छे से कट करके आपको थोड़ी देर इसे गर्म पानी में रखना ज़रूरी है। देन पानी को हटाकर सब्जियों को आपको इसमें ऐड करना है। और लास्ट में हमें इसमें पनीर ऐड करना है। पनीर को एकदम छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने कट कर लिया है। ऊपर से इसमें मैं ऐड कर रही हूँ चाट का मसाला, और थोड़ा सा इसमें आपको नमक भी ऐड करना है। इसे ऐड करके अच्छे से इसे चलाना है और इसे ढक कर केवल हमें 5 मिनट तक ही रखना है। ज़्यादा देर तक अगर आप रखेंगे तो सब्जियां जो हैं ये पानी रिलीज़ कर देंगी। हमें पानी को रिलीज़ नहीं होने देना है, हम सिर्फ उसको स्टिर फ्राई कर रहे हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा। एकदम नरम कर देंगे सब्जियों को तो खाने में मज़ा नहीं आएगा, हल्का सा क्रंची टेस्ट आना चाहिए, इसीलिए मैं इसे थोड़ा सा फ्राई कर रही हूँ। आप इसमें चाहें तो ऊपर से थोड़ा सा वाइट पेपर पाउडर या ब्लैक पेपर पाउडर भी इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके साथ में जो मेन इंग्रेडिएंट है जो कि इस रेसिपी का टेस्ट ही पूरा बदल देगा, वो है शेंगदाना। मैंने करीब 15 ग्राम का शेंगदाना लिया है, इसे ग्राउंडनट भी कहते हैं, और इसे मैंने रोस्ट कर लिया है। और रोस्ट होने के बाद इसे हमें ये जो वेजिटेबल स्टिर फ्राई है इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। हमारी हेल्दी, हाई प्रोटीन, हाई फाइबर वेजिटेबल जो स्टिर फ्राई है ये बनकर रेडी है। विंटर के लिए ये बेस्ट है, क्योंकि विंटर में इवनिंग के टाइम पे अगर सैलेड खाने को बोला जाए तो ठंडी में गरम गरम चीज़ें खाने की इच्छा होती है। तो ये अगर आप बना के ट्राई करेंगे ना फ्रेंड्स, आपको मैं कंफर्म बताती हूँ कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। बहुत ही हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। ऊपर से आप इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो सीजनिंग ऐड कर लीजिएगा, थोड़ा सा आप इसमें चिली फ्लेक्स ऐड कर लीजिएगा, तो इसका टेस्ट जो है ये और भी बढ़ जाएगा और आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। काफ़ी फिलिंग है ये रेसिपी, तो आपको काफ़ी देर तक भूख भी नहीं लगेगा। ये सिंगल सर्विंग है, यानी ये जितना बना हुआ है ये पूरा का पूरा आप खा सकते हैं। इसमें आपको 276.7 कैलोरीज मिलेंगी, प्रोटीन 11.73 ग्राम्स मिल रहा है, काफ़ी अच्छी मात्रा में प्रोटीन्स है। और कार्बोहाइड्रेट कम है, केवल आपको 25.78 ग्राम्स का कार्बोहाइड्रेट मिल रहा है। फैट्स इसमें 13.10 ग्राम है। और फाइबर की बात करूँ तो फाइबर इसमें 12.8 ग्राम्स है, काफ़ी अच्छी मात्रा में फाइबर है। स्पेशली इसमें सॉल्युबल फाइबर भी बहुत अच्छी मात्रा में है। ज़रूर आप इसे ऐड करिए, इसको ट्राई करिएगा ज़रूर, और मुझसे नीचे कमेंट बॉक्स में भी ज़रूर शेयर करिएगा ये रेसिपी कैसी बनी। इस रेसिपी का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानने के लिए मैंने डाइट कुंडली ऐप की मदद ली है। डाइट कुंडली ऐप के कैलकुलेट रेसिपी न्यूट्रिशन सेक्शन में जाकर हमें जिस रेसिपी का न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानना है, उसमें जो जो इंग्रेडिएंट का इस्तेमाल किया, जितनी मात्रा में इस्तेमाल किया है, वो इंसर्ट करके नीचे कैलकुलेट का बटन प्रेस करना है। जैसे ही आप उसे प्रेस करेंगे आपको उस रेसिपी का पूरा डिटेल में न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन ईजिली पता चल जाएगा। फ्रेंड्स, आप भी अपने घर में हेल्दी रेसिपी बनाइए और उसका न्यूट्रिशन इन्फॉर्मेशन जानने के लिए डाइट कुंडली ऐप की मदद ले सकते हैं। डाइट कुंडली ऐप की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, प्लीज़ चेक। थैंक यू सो मच। फिर से मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। अंटिल देन बाय, टेक केयर।